हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अनुराग और आप देख रहे हैं डिजिटल डाइव चैनल। आज हम लाइन केबल बनाना सीखेंगे। बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। बिना किसी देरी के कुछ पंचिंग टूल्स चाहिए होंगे। ये ये और ये और कुछ कनेक्टर्स। शुरू करते हैं। ये है हमारी लाइन केबल। जैसे हम ऐसे काटेंगे, निकाल देंगे। आगे के लिए हम इन ट्विस्टेड पेयर्स के लिए हम इन्हें कर लेंगे। कल तो सवेरे आया यार मेरी जिंदगी फिर आपको फोन करियो आपको फोन करियो। लाइन केबल के एक सिरे को और बना दो ऊपर दुकान के ऊपर इस कलर कोड के साथ में रखेंगे। ग्रीन वाइट, ग्रीन, ऑरेंज वाइट, ब्लू, ब्लू वाइट, ऑरेंज, चॉकलेटी वाइट और चॉकलेटी। लाइन केबल के दूसरे सिरे को इस कलर कोड के साथ में रखते हैं। ऑरेंज वाइट, ऑरेंज, ग्रीन वाइट, ब्लू, ब्लू वाइट, ग्रीन, चॉकलेटी वाइट और चॉकलेटी। और से पंचिंग टूल की सहायता से कर लेते हैं। पंचिंग टूल की मदद से इसे पंच कर देंगे। केबल को चेक करते हैं। हमारी लाइन केबल बनी है। ये रहा हमारा राउटर और ये हमारा लाइन पोर्ट। हम इसे लाइन पोर्ट लाइन केबल आ गई है। थैंक यू, धन्यवाद।